हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लॉजिकल टॉक। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने एक बहुत ही फेमस और बहुत ही पुराना प्रोडक्ट लेकर आई हूं, जिसका नाम है हमदर्द जोशीना। जी हाँ दोस्तों, इसका नाम आप सबने सुना होगा। क्या क्या इसमें खासियत है, ये सारी चीज़ें आपको पता होगी, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार फिर से पूरी डिटेल में आपको सारी चीज़ें बता दूँगी। इसे क्या कैसे लेना है, कब लेना है, क्या क्या फ़ायदे हैं, क्या खासियत है, साथ ही साथ ये कैसे काम करता है, ये पूरी डिटेल आज की वीडियो में आपको दूंगी। तो पूरी डिटेल के लिए हमारी वीडियो को लास्ट तक देखें। साथ ही साथ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप हमारे नए व्यूवर्स हैं तो रेड बटन दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको मिल सके। अब दोस्तों बात करेंगे सब में पहले कि जोशीना है क्या या इसे कब यूज़ करना है। तो दोस्तों जो जोशीना है वो बहुत ही पुराने यूनानी प्रोडक्ट है, जो कि जोशांदा की उस पर बना हुआ है। साथ ही साथ जोशांदा जो पहले टाइम में चलता था उसी को इम्प्रूव करके ये जोशीना बनाया गया है, जो कि इची थ्रोट यानी गले में खिचखिच, कफिंग, खांसी आना, स्नीजिंग, छींक आना, नज़ला, ज़ुकाम, इस सब में काम आता है। ये दोस्तों मदद करता है, आपको रिलीफ देता है कफ से। साथ ही साथ जो गले में सोर थ्रोट यानी कि गले में हिचकिचाहट होती है, उसमें भी ये रिलीफ प्रोवाइड करता है। अब बात करेंगे दोस्तों कि इसमें क्या क्या मेन हर्ब हैं जो बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। तो दोस्तों इसमें जो मेन हर्ब हैं, वैसे तो इसमें 14 मेन हर्ब मिले हुए हैं, 14 अलग अलग टाइप के हर्बल चीज़ें मिली हुई हैं, जो कि ज़ुकाम, बुखार, सर्दी, गले में दर्द और साथ ही साथ नज़ले में जो सिर दर्द होता है उसमें लाभकारी हैं। उसमें जो कुछ ख़ास हैं वो ये हैं कि इसमें मुलेठी है। मुलेठी का क्या काम है दोस्तों कि एक तरीके का डिमल्सेंट और एक्सपेक्टोरेंट एक्टिविटी रखता है, यानी कि जो गले में हमारे हिचकिचाहट होती है, खिचखिच होती है, वो उसको दूर करता है। इसमें तुलसी है। तुलसी का काम है कि जो कोल्ड और कफ होता है ये तुरंत उस पर ऑनसेट एक्शन दिखाती है। उन्नाब और अमलटस का जो काम है इसमें, उसका काम है दोस्तों कि ये कफ को रिलीव करता है। साथ ही साथ जो सीने में आपको जकड़न और दर्द महसूस होता है, खांसी आती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, ये उन सारी चीज़ों को दूर करता है। तो दोस्तों ये अलग अलग टाइप के जितने भी हर्ब हैं इनका कुछ ना कुछ रोल है, और उन सब से मिला के ये बहुत ही एक ख़ास प्रोडक्ट बनाया गया, जो कि आपको सर्दी, ज़ुकाम, नज़ला, खांसी, गले का दर्द, इन सारी चीज़ों में आपको काम आएगा। अब बात करेंगे दोस्तों कि इसे कब और कैसे लेना है। तो कब लेने का तो मैंने बता दिया कि जब आपके सर्दी, ज़ुकाम, ये सारी चीज़ हो तो आप ले सकते हैं। कैसे लेना है वो मैं आपको शो करती हूँ। बॉक्स पे भी मेंशन है इधर दोस्तों साइड में कि जोशीना जो लेना है वो आप देखिए इसमें कि 10 ml जोशीना जो है वो 100 ml गुनगुने पानी में आपको मिला लेना है, और नाश्ते से पहले और सोने से पहले आपको कम से कम 2 बार इसको लेना है। और आप लेंगे जब इसको, देखिए 1 ही 2 दिन में ये फटाफट अपना असर दिखाएगा। बच्चों के लिए दोस्तों इसकी आधी क्वांटिटी देनी है। साथ ही साथ आप बच्चों को सिंपल ये जोशीना डायरेक्ट उनको थोड़ा सा चटा भी सकते हैं, जिससे कि वो अपना सेम इफ़ेक्ट दिखाएगा और बच्चों को किसी भी तरीके का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। दोस्तों ये प्योर यूनानी मेडिसिन है, इसके कोई ऐसे साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये हर्बल 14 हर्ब पे बनाया गया, जिससे कि कोई साइड इफ़ेक्ट शो नहीं कर पाया गया इसका, और साथ ही साथ इफ़ेक्ट इसका बहुत अच्छा पाया गया है। दोस्तों आपके सामने जो ये पैक रखा हुआ है ये 100 ml का पैक है, जिसकी MRP 65 रुपये यानी 65 रुपये है। साथ ही साथ एक मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट भी मेंशन है। इसको लेने से पहले दोस्तों एक बात का ध्यान रखें कि बॉटल को अच्छे से शेक कर ले, ताकि जितनी भी जड़ी बूटियाँ इसमें हैं वो अच्छे से सोल्यूशन में घुल जाएँ और आपको हर एक जड़ी बूटी इक्वल क्वान्टिटी में मिल सके। दोस्तों इसको कीप इन कूल एंड डार्क प्लेस, यानी कि ठंडे और लाइट से बचा के आपको रखना है, ठंडी जगह पे रखना है, साथ ही साथ लाइट से इसको बचा के रखना है। दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जोशीना के बारे में। अगर इससे कुछ भी आप जुड़े कोई भी सवाल आपको हमसे पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके हमसे वहाँ अपने सवाल पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मेंशन है, वहाँ जाके आप हमको फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे पेज को लाइक करना ना भूलें। मैं जल्दी ही फिर मिलूँगी एक नई वीडियो, एक नया प्रोडक्ट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। गुड बाय, टेक केयर।